सब्जियों के दाम तो आसमान छू रहे हैं। मगर ये क्या, गेट माय हार्वेस्ट गार्डन में सब्जियों की बरसात हो रही है क्या? कुछ ऐसा ही समझ लो। चलिए कुछ हिसाब किताब कर लेते हैं। इस जगह पे मैंने लगाए थे करेले के 2 बीज, जिसका कॉस्ट मुझे पड़ा 2 रुपए। पिछले 1 महीने में इस बेल ने हमें दिए हैं लगभग 30 किलो करेले। हमारे यहाँ करेला 100 रुपए किलो है। आपके वहाँ करेले का जो भी रेट है उसे इंटू 30 कर लीजिए। अब आप कहेंगे कि मिट्टी में जो खाद डाली उसका दाम तो गिना ही नहीं। वो इसलिए नहीं गिना क्योंकि कंपोस्ट मैं फ्री में बनाती हूँ किचन के गीले कचरे से। वीडियो को झट से फॉरवर्ड कर दीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपने कितने पैसे बचाए, क्योंकि